अमेठी के तिलोई क्षेत्र में सड़क की बदहाल हालत ग्रामीणों के लिए परेशानी का कारण बनी हुई है। सिंहपुर विकासखंड की ग्राम पंचायत पिंडारा में सड़क पर जगह जगह बड़े गड्ढे हो गए हैं, जिनमें बारिश का पानी भरने से रास्ता तालाब जैसा नजर आ रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि सड़क किनारे उगी घनी झाड़ियां भी हादसों का खतरा बढ़ा रही है। खासकर रात के समय वाहन चालकों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ग्रामीणों ने प्रशासन से सड़क की मरम्मत और झाड़ियों की सफाई कराने की मांग की है।